बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है वाजिद अली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सऊदी अरब में अपना इलेक्ट्रिशियन और प्लम्बर की दुकान कैसे बनाएं और इसमें कितनी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है और इसमें आप हर महीने कितना मुनाफा कमा सकते हैं। वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा ताकि आप अच्छे तरीके से समझ लें। कोई भी भाई अगर सऊदी अरब में अपनी दुकान बनाना चाहता है मेरी तरह, तो उसको सबसे पहले ये चीज़ों को थोड़ा सा पता होना चाहिए कि अपनी दुकान बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ख्याल रखना है और कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी है और कितने उसके पास अमाउंट होनी चाहिए ताकि वो ईज़िली अपनी दुकान बना ले। अच्छा, इसमें सबसे पहले देखें, जो मैं अपनी बात करता हूँ, मैं अपना तजर्बा आपके साथ शेयर करता हूँ ताकि कोई भी भाई अगर दुकान बनाना चाहता है तो उसको हेल्प हो सके। दुकान बनाने के लिए देखो, सबसे पहले आपने एक अच्छा सा कफील ढूंढना है। अगर आप अपने नाम पे नहीं बनाते, आपके पास इतने पैसे नहीं है, क्योंकि अगर आप अपने नाम पे कारोबार करते हैं तो ज़ाहिर बात है आपको 60-70 हज़ार रियाल चाहिए। तो आपके पास अगर इतनी अमाउंट नहीं है, आपके पास लाख 1.5 लाख रियाल टोटल है, तो आप एक प्लम्बर इलेक्ट्रिशियन की दुकान बनाना चाहते हैं, तो वो उसके लिए ये वीडियो है। देखें, अगर आप दुकान बनाना चाहते हैं तो आप किसी सऊदी के साथ, यानी उसके साथ पार्टनरशिप में आ जाए, वो भी इन्वेस्टमेंट करे, आप भी इन्वेस्टमेंट करें, ताकि अगर इसमें देखें, अगर 3 लाख आपने खर्चा करना, 1.5 लाख आप करेंगे, 1.5 लाख वो करेगा, तो इक्वल हो जाएगा। दूसरा, वो कफील जो अच्छा हो, एतमाद वाला हो, एतमाद वाला कफील ढूंढे, उसके साथ आप कारोबार करें। फिर आपको सबसे पहले ज़ाहिर बात है दुकान का रेंट का, क्योंकि रेंट में ही आप यहाँ पर दुकान ले सकते हैं। अपनी तो पाकिस्तान में चलो बंदा कहता है यार कहीं बंदे के पास जगह है, यहाँ पर दुकान बना लेते हैं तो फिर रेंट नहीं देना पड़ेगा। यहाँ पर तो सबसे पहले रेंट है। आपने अच्छी सी लोकेशन पे मार्केट में दुकान ले देनी है। उसका रेंट तकरीबन, जिस शहर में मैं रहता हूँ अबा खमीस मशीद में, यहाँ पर रेंट चलता है 50 हज़ार से लेके तकरीबन 1 लाख तक। अच्छी मार्केट में अगर आप दुकान लेते हैं तो आप इसका चलो आप 70 हज़ार कर लें, 70 हज़ार आपने रेंट देना है। उसके बाद आपने वो दुकान तैयार करने के लिए आपको तकरीबन चाहिए 50 से 60 हज़ार। तैयार का मतलब है ये है कि आपने जो रैंक वगैरह बनाने हैं, उसमें लोहे के रैंक बनेंगे, लकड़ का काम होगा, ठीक है, और ये सारा काम तकरीबन जो है ना आपका 50 से 60 हज़ार के दरमियान सारा क्लियर हो जाएगा। ये दो चीज़ें क्लियर होगी, यानी आपका 1.5 लाख सिर्फ इन दो चीज़ों में लग गया। अगला जो काम है, अगला काम इस तरह है, आपने डिस्प्ले लगाना है, अच्छा सा डिस्प्ले लगाना है। अच्छी सी कंपनियों को जो सामान ज़्यादा बिकता है, जिसकी मार्केट ज़्यादा है, उसका आपने डिस्प्ले लगा लेना है। जैसे शावर वगैरह होंगे और जो आजकल चल रहे हैं शावर वगैरह का, कमोड हो गए, सीटें होगी, अरबी इंग्लिश सीटें होगी, बेसन हो गए अलमुनियम के, लकड़ के और टाइल्स के, रुखाम के, ये सारे आपने डिस्प्ले लगाना है। और उसके बाद आपने लाइट्स का डिस्प्ले लगाना है। लाइट यानी जो भी आजकल की लाइटें चल रही हैं, जिसमें वो जो सीलिंग के अंदर लगती हैं और जो वो जिसको बोलते हैं मक्सी बोलते हैं पाकिस्तान में, मुझे आइडिया नहीं है क्या कहते हैं वो, उनका सबका आपने डिस्प्ले लगाना है। जो जो भी आपने बेचना है उनका आपने डिस्प्ले लगाना है। वो डिस्प्ले आपका तकरीबन 50 से 60 हज़ार के अंदर वो लग सकता है, अच्छा अगर आप डिस्प्ले लगाते हैं। तो ये आपका तकरीबन 2 लाख 10 हज़ार आपका यहाँ पर खर्चा हो गया। उसके बाद तकरीबन आपने क्या करना है, गोदाम है, अगर आपकी दुकान बड़ी है तो पीछे आप छोटा सा गोदाम बना लें, नहीं तो एक कहीं अलहदा गोदाम बना लें। वहाँ पर आपने तकरीबन जो पाइप वगैरह है ये, और एल्बो टियाँ होगी, एल्बो होगी, ये सारा सामान 4 इंची 6 इंची का और 3/4 का, ये सारा सामान आपने तकरीबन 50 हज़ार का खरीद लेना है। मुख्तलिफ शिरकों का, मुख्तलिफ कंपनियों का। जैसे यहाँ पर हमारे शहर में तहवील बहुत ज़्यादा चलता है, तमाम एक शिरका है वो बहुत ज़्यादा चलता है। तो ये 2 या 3 शिरके का आपने सामान लेके रख लेना है, सस्ता भी रखना है और अच्छे क्वालिटी का भी रखना है। उसके लिए क्योंकि काफ़ी जो सऊदी हैं या काफ़ी जो है वो
बिल्डिंग बना के बेचते हैं, या वो कहते हैं यार हमें गुजारे के लिए चाहिए, जो गुजारा करता हो, और कोई जो है वो कहते हैं भाई पैसा हमने देना, हमें अच्छी चीज़ चाहिए। तो वो आपने 50-60 हज़ार रियाल का सामान लेके रख लेना, और बाकी जो 50-60 हज़ार है वो आपने कुछ उसमें से आपने जो ये कमोड हो गए, बेसन हो गए, लाइटें वगैरह होगी, वो रख लेनी है। यानी तकरीबन आपने 1 लाख का सामान कम से कम अपनी दुकान में स्टॉक कर लेना है। उसके बाद जो उनसे है, आपके पास 20 से 30 हज़ार आपके जेब में भी होना चाहिए दुकान चलाने के लिए। वो भी मैं आपको बताता हूँ वो कैसे। आप अगर किसी शिरके से सामान लेते हैं ना, तो उसके साथ आपका एक एग्रीमेंट हो जाता है, वो आपको सामान फ्री में देता है, 2 महीने का टाइम होता है। अगर आप उससे 20 हज़ार का सामान लेते हैं, तो वो आपने हर हफ्ते या तकरीबन उसको 2 हज़ार 3 हज़ार हर हफ्ते उसको पेमेंट करनी होती है। यानी सामान अगर आप उसको से 20 हज़ार का ले लेते हैं, आप वो हर हफ्ते 5-6 हज़ार का बेच देते हैं, उसमें आप अपनी प्रॉफिट रख लें, बाकी उसको वापस कर दें और सामान ले आए। यानी 20 हज़ार उधर ही होगा, आप पिछले देते जाएंगे, आगे सामान लेते जाएंगे, वो आपका एक सिस्टम चलता रहेगा। उसमें क्या होता है, अगर किसी महीने बाय चांस, जैसे मैं अभी रमज़ान में मैंने मेरा काम बहुत स्लो हो गया था, बहुत हम यानी कि बिल्कुल ही एक तरह का ना होने जैसा था। तो हमने सामान तो लिया हुआ था, अभी बिक नहीं रहा था, तो हमारे पास पेमेंट थी, तो हमने पेमेंट वो कर दी। बड़ी शिरकों को, बड़ी कंपनियों को हमने साथ साथ पेमेंट करते रहे, तो वो मेरी दुकान का सिस्टम चलता रहा। अगर मेरे पास पेमेंट ना होती तो मैं फंस जाता यार, वो मेरे फिर वो जो एग्रीमेंट था वो क्लोज हो जाना था, फिर उन्होंने मुझे सामान नहीं देना था। अगर बाई चांस मुझे कोई ऐसा सामान की ज़रूरत पड़ गई, तो वो मुझे लेना पड़ता है, तो वो बंदा फंस जाता है। तो कोशिश करें आप इतने पैसे पास रख के दुकान चलाएं, ताकि वो इजीली, आप कहीं फंसते भी हैं तो आप आराम से निकल जाएं। कंपनी आपको सामान दुकान में दे जाती हैं, बड़ी कंपनियां जो सी, ये शावर वगैरह भी दे जाते हैं, पाइप वगैरह। हाँ, पहली दफ़ा आपको ख़रीदने पड़ते हैं, पहली दफ़ा आपको टोटल पेमेंट करनी पड़ती है। उसके आगे फिर आस्ते आस्ते जैसे जैसे काम चलता जाता है, आप उनके साथ वो एतमाद में आप उनको ले आते हैं, फिर वो सामान देते रहते हैं, तो ईज़िली आप काम चला सकते हैं। तो हाँ, अगर आप देखें इस शहर में से लेते हैं तो आपको ज़ाहिर बात है थोड़ा सा महंगा मिलेगा। अगर आप जद्दा रियाद से जाके ले लेते हैं या दमाम से ले लेते हैं, कुछ सामान वहाँ से मंगवाते हैं, तो कुछ आपका मार्जिन ज़्यादा बढ़ जाएगा। यानी अगर यहाँ पर आप एक पाइप लेते हैं 100 रियाल का, वहाँ से शायद आपको 90 का मिल जाए, तो वो 10 रियाल का 10% मार्जिन उसमें आ जाता है। आप वो जब क्लाइंट को सामान देंगे तो वो अच्छे तरीके से दे सकते हैं। तो ये चीज़ें थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो दुआ में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।